एक और बार फिर से मेरी एक नई कहानी लेके आ गया हूँ, जो कि है एशियाटिक लायन की शॉट की। इस बार मैंने मानसून से पहले गिर नेशनल पार्क में सफारी करी और सबसे पहली सफारी मेरी एक ही लायनेस के साथ गई, जो मुझे एक ही लायनेस थी। लेकिन जब हमने दूसरे दिन इवनिंग में सफारी करी तो स्टार्टिंग में तो कुछ नहीं दिखा, लेकिन जैसे ही हम आगे बढ़े तो वहाँ पे हमने देखा कि एक लायनेस और उसका एक कव बैठा हुआ था। और जैसे ही मैंने अपने गाइड को बोला कि थोड़ा एंगल सेट करके आई लेवल तक मैंने फ़ोटोग्राफी करने की ट्राई करी, और वो वाला शॉट है जो मुझे ये मिला है लायन के कव का। जैसे ऐसा लग रहा हो कि वो जीभ निकाल के आपको चिढ़ा रहा हो। एक बहुत ही अच्छा क्यूट सा मोमेंट मैंने कैप्चर किया है अपने वाइल्ड लाइफ फ़ोटोग्राफी के ज़रिए। मुझे वाइल्ड लाइफ फ़ोटोग्राफी फुल टाइम करना है, तो यदि आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका।